Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale and exhale. That's good. That's good. So now, student, last time what we did or we learned about measurement. Yes. So now let's focus more. Okay, let's read more. So now in today's session, what we are going to do? We are going to move further. So now you all are sitting at single point, or we can say single position. So you are in motion or you are at rest. What do you think? Yes? Yes, students? Turn on mic. First, now say rest or motion? Rest. So that's really good. So why you all are at rest? Why? Why you are not in motion? Okay, sixth B, Arman Chaudhary is there. Yes, 6B, Arman Chaudhary. Yes, better tell me why you are at rest, not in motion. Because we are not moving. Yes, you are not moving, you are not changing your position. But now you came here at this position to tell me the answer. So you were at motion or at rest? Motion. That's really good. That's really good. Sit down, beta. Yes, that's really good. So that is motion. When we say motion, motion means you are changing position with time. Okay? Like right now I am here. Now while talking with you, I am coming forward, then going backward. So I am at motion. Okay? Now I am standing here. Okay, not changing my position. So I am at rest. Okay? So that is difference between rest and motion. From, let me call, 6A have joined. So from 6A, Gurmanpreet Kaur, stand up. Gurmanpreet Kaur. Yes, beta. Come forward. Now stop here. Stop here. Stop here. Now go backward. Come forward. Now go back. Now sit. So is that motion? Yes? Okay. Now I will call Sumit Joshi from 6th A. Sumit Joshi. Sumit Joshi is present? Yes or no? Stand up, Sumit Joshi. Come forward, beta. I'm not able to see Sumit Joshi. I think he is absent. Okay. So, Kirat Kumar, 6th A, Kirat Kumar. Yes, Kirat Kumar. Now, do one thing. Now, stop here, beta. Stop here. Now, do one thing. Now, move like this. Like this. Circular. Round, round. Yes. Now, sit. Now, sit, beta. So now I called Kirat and Gurman. Yes, Gurman. Yes, Gurmanpreet. So I called both students, Kirat and Gurmandeep Kaur. Yes. So both were in motion. But do you think their motion was same or different? Who can tell me the difference? Who can tell me the difference? What was the motion of Gurmandeep Kaur? What do we call it? Linear. Now, who can tell me what is linear now? What is linear? Linear.
ओके ऑल आर सिंकिंग है ना. सो फ्रॉम सिक्स सी गुरलीन कौर स्टैंड अप बेटा, कम क्लोज टू द माइक. गुरलीन कौर यस बेटा, अच्छा आप यही बैठे हो. सो नाउ टेल मी व्हाट डू यू मीन बाय लीनियर मोशन. मैम, वी हैव टू मूव वन प्लेस टू अनदर प्लेस. वन प्लेस टू अनदर प्लेस, दैट इज द डेफिनेशन ऑफ मोशन वी कैन से. बट वेन वी आर सेइंग दैट गुरमनदीप वॉज हैविंग लीनियर मोशन, ओके यू ऑल सेड लीनियर मोशन. वाई लीनियर मोशन? वाई इज इट लीनियर मोशन? वाई इट इज नॉट अदर मोशन? बिकॉज यस, हु कैन टेल मी? रेज योर हैंड फ्रॉम फर्स्ट बेंच, सिक्स बी और सी, फर्स्ट बेंच. गर्ल नेक्स्ट टू यू, गर्ल नेक्स्ट टू यू. यस, यू टेल मी. मैम कीरत हैज डन रोटेशनल मोशन एंड गुरमनप्रीत हैज डन लीनियर मोशन. बट वाई, दैट इज माई क्वेश्चन बेटा, वाई लीनियर मोशन? वाई वी आर मैम बिकॉज शी वाज स्टार्टिंग फ्रॉम वन पॉइंट एंड गोज ऑन दैट पॉइंट अगेन. So that is leaning circular also. Kirit was moving मैम कीरत वाज मूविंग एट वन प्लेस. at one place. But what do you mean by linear? Like you are saying, Gurmandeep moved from this position to this position. Yes? Yes. That is what you said. Now in circular also, Gurmandeep move like this from this position to this, then again this position to this, isn't it? Yes. So he also changed his position. Yes? So Ma'am, yes. both was having motion, but their motion was different. And you all said that Gurmandeep was having linear motion and Kirat was having circular motion. And that is my question. What do you mean linear motion? मैम गुरमनप्रीत मूव्स एट द स्ट्रेट एंड कीरत से मूव्स एट द सर्कल. Yes, that's the answer. When we are saying linear, we are following straight path. We are not moving left, right. We are not moving, we can say, in circular manner. We are going straight. Like I am right now here. I mean, I am coming forward, following straight path. Yes, I am following straight path. That is linear. Got everyone? Yes or no? Yes. So that is linear, and that's why we said Gurmandeep Kaur followed linear path or linear motion because she followed this straight path. Isn't it? Sit down, beta, sit down. Now coming to Kirat. Kirat moved in circular way. Okay? Kirat moved. Here was a Kirat, and he moved like this. Yes? So we can call it what? Circular motion. Yes, like you said. Why is it circular now? Yes. So he's following this circular motion because he was following circular path at fixed, we can say, point. Yes. That is circular. Now, next. Do you have assignments with you, beta? Everyone? Take out your assignment and move to the M2 part. Move to the M2 part. Okay? एक्सक्यूज मी मैम, फोन करना यस बेटा, मैम. इट्स टू डार्क, वी कांट सी इट. व्हाट असाइनमेंट्स और बोर्ड? मैम बोर्ड नाउ कैन यू सी? मैम नो. इट्स नॉट डार्क. व्हाट अबाउट सिक्स ए? कैन यू सी द बोर्ड सिक्स ए?
it's totally white at my end. What about B and C? Is it visible? 6 B. So 6 A is saying they are not able to see. Please check your setting, beta, video setting. Because it is clearly visible to B and C section. Am I visible to you? 6 A, 6 A. Am I visible to you? And board. Can you see what is written here? What is written here? Okay, now it's visible. Then fine, then fine. So now take out your assignments M2. Okay, so here we are focusing on types of motion. We already discussed little bit about motion and rest. Okay, so now when we say rest, we know that we are not changing our position. While in motion, we are changing our position. Okay, so it can be slow, it can be fast, depending upon how much distance in how much time we have covered. Okay, so now based on this, let's quickly recall. You already learned in your class about types of motion. Okay, so types of motion: random motion, okay, that is not following any certain path, that is random. Translation, it can be rectilinear. Rectilinear means linear, that we discussed. Okay, a car moving on a straight road, that is example of rectilinear. Okay, so that is an example of rectilinear motion. Then curvilinear, who can give me the example of curvilinear motion? Yes, what do you understand by curvilinear motion? Okay, 6A first bench, yellow t-shirt girl, your hand is raised. And do tell me your name also. Curvilinear means straight path. Okay, so let me quickly tell you about this also. This is a road, okay. Now, this is a car. Now, this car has to take a turn to reach at this point B, from A to B. So, what motion this car is having right now? Curvilinear. Okay, I'll tell you the difference why it's not circular. Now for the circular, it is like this. Okay? For circular, it should be like this. And second thing, it has to follow certain fixed, we can say path, or we can say point. But in curvilinear, they can change their path like this. Okay? They don't have to follow fixed point. Okay? So that is curvilinear. And we discussed circular already. So now let's move. Then coming rotational motion. Coming to rotational motion. All are having pen. Yes. Now do like this. Now put it like this. Now move it like this. In circular or, anti-clockwise or clockwise motion. Like this. Yes. So what type of motion this pen is having right now? What do you think? What type of motion? Yes? Why it is rotational now? Why it is not circular? Because it has not changed its position. It is moving, but at fixed point. It is not changing. Yes, that is rotational. But if it's changing its position, okay, at a fixed point, so that is circular. So rotational motion. So it is also showing motion, but
Here the object is not moving, or we can say going anywhere. It is moving at fixed point. It is like this. Yes? So that is rotational. Now coming to oscillatory motion. Who can give me the example of oscillatory motion? Okay, do one thing now. Do like this. Yes, S. Now move left, then right. Left and right. What was that? Yes, what was that? No, stop. हो गया बेटा, ए सेक्शन बेटा हो गया. नाउ टेल मी व्हाट वाज दैट. हैव यू सीन समथिंग लाइक दिस, दैट इज गोइंग लाइक दिस? यस यस. ओके, सिक्स है, थर्ड बेंच, ब्लू टी शर्ट गर्ल. आ जाओ बेटा, सेकंड, थर्ड. यस, आ जाओ. आप बताओ क्या कह रहे थे आप, एंड टेल मी योर नेम. हाँ बोलो बेटा, माइक ऑन करके वेट फॉर 2 सेकेंड्स, देन स्पीक अप. यस, वॉइस इज नॉट कमिंग प्रॉपरली. स्पीक. सीसॉ. बेटा योर वॉइस इज नॉट कमिंग प्रॉपरली, एक्चुअली इट्स क्रैकिंग. आई कैन ओनली हियर मैम, आफ्टर दैट आई एम नॉट एबल टू हियर. ओके, यू आर टेलिंग योर नेम. ओके ओके बेटा, सो नाउ टेल मी द आंसर, वेयर यू हैव सीन दिस मोशन. स्विंग्स. यस, इन स्विंग्स, दैट्स गुड. सिट डाउन बेटा. यस, सो यस, इन स्विंग्स यू हैव सीन, मेनी ऑफ यू हैव सीन, एक्सेप्ट दैट वेयर यू हैव सीन, हु कैन टेल मी? यस, एक्सेप्ट स्विंग्स वेयर यू हैव सीन दिस मोशन. इन क्लॉक, इन पेंडुलम, दैट्स राइट. इन पेंडुलम्स यू मस्ट हैव सीन दिस मोशन. द पेंडुलम इज लाइक दिस, इट मूव्स, देन कम बैक, देन मूव्स, देन कम बैक. यस, सो दिस इज ऑल्सो हैविंग, वी कैन से दिस इज अ एग्जाम्पल ऑफ ऑसिलेटरी मोशन. यू नो, मूविंग फ्रॉम देयर फिक्स पोजिशन, कमिंग बैक, देन मूविंग अगेन, देन कमिंग बैक. So that is oscillatory motion that you already learned in your class. Okay. Now, vibratory motion. What do you mean by vibration? Okay, sixth B, first bench, second girl. आ जाओ, रेड टी शर्ट. यस, टेल मी योर नेम फर्स्ट. एंड प्रो मूवमेंट फास्ट स्पीड. टू एंड फ्रो मोशन. यस, दैट. व्हाट्स योर नेम? फर्स्टली टेल मी योर नेम. खुशी. खुशी. सो दैट्स गुड. दैट इज बेसिकली डेफिनेशन वी कैन से ऑफ ऑसिलेटरी मोशन. बट व्हाट इज वाइब्रेटरी मोशन? इज इट सेम और डिफरेंट? डिफरेंट. नो, आई एम आस्किंग यू, इज इट सेम और डिफरेंट? डिफरेंट. डिफरेंट. हाउ? Because they have fast speed. They are having faster speed than oscillatory motion. So when an oscillatory motion is having, faster speed, then we can say it is vibratory motion. Isn't it? Yes or no? Yes. Yes. So that is vibratory motion. Sit down, beta Khushi. Good. Sit. Okay. So now we have, recalled all the motions. Now coming to the assignment. Okay. Now you have to tell me, I will call one by one. ठीक है? Give example of each of the above mentioned type of motion. You already seen this table, okay? In this motions type
types of motions names, okay, are mentioned. Now you have to tell me the example. Firstly, I'll call Dilkirat Kaur, 6A. Dilkirat Kaur, 6A. Beta, come close to the mic and give me the example of linear motion. Linear motion. यस बेटा, बेटा माइक को ना सीधा रखो, कीप इट लाइक दिस. नहीं, माइक को भी सीधा रखो, खुद को भी ऐसे रखो. नो, नॉट लाइक दिस. यस, नाउ स्पीक अप. टर्न ऑन योर माइक फर्स्ट. नो बेटा, योर वॉइस इज नॉट कमिंग. डू वन थिंग, इसको टेबल पे ही रहने दो. टेबल पे रहने दो, इट विल कैच योर वॉइस. ठीक है, आवाज उसको कैच कर लेगा. एक बार आप वहीं पर खड़े होके बिना झुके बोलो जरा. बेटा वॉइस नहीं आ रही इसमें ना सही से. आई एम नॉट एबल टू हेयर. नो बेटा, आवाज आ नहीं रही इसमें बहुत. इट्स क्रैकिंग. ओके, कमिंग टू सिक्स्थ बी, अमन कुमार. सिक्स्थ बी अमन कुमार. बेटा बैठ जाओ आप. अमन कुमार, यस यस, टेल मी द एग्जांपल ऑफ लीनियर मोशन. लीनियर मोशन का बेटा क्या एग्जांपल हो सकता है? लीनियर मैम स्ट्रेट स्ट्रेट. सो वी कैन से कार मूविंग ऑन अ स्ट्रेट रोड. मैम यस एवरीवन राइट डाउन. Now coming to B, curvilinear. So I will call Sonali Singh from, okay, sixth है तो चल नहीं रहा माइक. So from sixth B, Gurnoor Singh. Gurnoor Singh, sixth B. बेटा give me the example of curvilinear motion. Curvilinear. Even you can tell me the same answer that I have told. ठीक है, ऐसा नहीं कि अलग बताओ. कार मूविंग ऑन कर्व Yes, that's good. Sit down. Now I am telling different answer क्योंकि वो तो सबको ग्रट गया है ना. रोलर कोस्टर मूविंग अलोंग. कर्व्ड पाथ. कमिंग टू सी, सबने बेटा नोट डाउन करना है. यू शुड नो द एग्जाम्पल ऑफ दिस मोशन. सर्कुलर मोशन. फॉर सर्कुलर मोशन आई विल कॉल रमनदीप कौर, सिक्स बी. रमनदीप कौर, यस बेटा, यू हैव टू टेल मी द एग्जाम्पल ऑफ सर्कुलर मोशन. और सब ध्यान से सुन लो, यू कैन गिव सेम एग्जाम्पल ऑल्सो. ओके, यस, जो मैंने बताया वो भी दे सकते हो एग्जाम्पल. मूविंग ऑफ आर्म मूविंग ऑफ आर्म्स लाइक दिस. यस यस, दैट्स गुड. गुड बेटा, सिट डाउन. नाउ आई एम टेलिंग अनदर एग्जाम्पल.
coming to the rotational motion. So I will call from 6C Gurkamal Singh. 6C Gurkamal Singh. Yes, beta, tell me the example of rotational motion. Earth rotate. Yes, rotation of the Earth. Sun. Yes, that's good. We can say rotation of Earth. That's good. Said beta. Now coming to oscillatory motion from 6C Iqbal Singh. 6C Iqbal Singh. You have to tell me the example of oscillation motion or oscillatory motion. When the one ball going at one place and coming in their place. Okay, means you are throwing ball, then it is coming back. That also good. Yes. So here, but I'm telling you example of oscillatory motion, that is swinging of pendulum. That we have covered. ठीक है, then coming to zigzag, irregular motion. Okay, so for irregular, for that I am going to tell you, irregular means that is not following certain path, certain speed. Okay, we can say snake, zigzag motion, snake motion, slithering of snake. Okay, coming to periodic motion. So periodic motion, who will tell me from 6C Vaishnavi? 6C Vaishnavi. Vaishnavi is there? Yes, beta, give me the example of periodic motion. Remember, revolution of Earth. Revolution of Earth, periodic motion. That's good. So, excuse me, ma'am. Yes, beta. Ma'am, kindly check our mic is working or not. Yes, ma'am, now it's working. Thank you. Now, coming to periodic motion. So, yes, revolution of Earth. That is good. Coming to non-periodic motion. Okay, non-periodic motion. So, from 6th, because now 6th mic is working. So, now I will call Priyanshi. So give me the example of non-periodic motion. Ma'am, can you repeat the question? Give me the example of non-periodic motion. Ma'am, non-periodic? Non-periodic motion. Example. Okay, same class, second bench, corner girl, yellow t-shirt. Beta, aajo. Beta, you sit. Ma'am, beating up hurt. Beating of heart when we are at not rest. Specifically mention this also. Why beating of heart is not a periodic?
means what? When something is happening at certain interval, or we can say follow a certain time period. Okay, like revolution of Earth. Okay, sun is moving. So not sun, sorry. Earth is moving around the sun, following a six, or we can say fixed path and fixed time period, 365 days. Okay, to complete one revolution, it takes 365 days and again start this. So that is periodic. We know that after 365 days, again Earth is going to move. Yes? Yes, that is periodic. Heartbeat is, why heartbeat is not a periodic motion? Why it is not example of periodic motion? Like, keep your hands like this on your chest. Yes, everyone. Yes? Sixth and first bench also, you all are having heart and these are beating. Okay? Sab apne haath yahan rakho. Keep your hands like this. Now, feel your heartbeat. Feel your heartbeat. You can feel that it is following periodic motion. Yes? It is moving like this. Dug, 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 dug. Okay? Now, you have to do this homework now. When you're walking, when you're running, will you observe same speed or not? Same rhythm or not? You will not going to observe same speed. Because when you are moving, when you are doing some exercise, you are running, it will change its speed. It will be fast. Yes? Or no? Yes. जब भागते हो सांस तेज हो जाता है या नहीं होता? ऐसे ऐसे करते हो Yes. तो हार्ट उस टाइम क्या कर रहा होता है? तेज से धक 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 धड़क रहा है वो. धड़कना बंद नहीं किया किसी का भी, ठीक है? सबका हार्ट बीट कर रहा है, बट स्पीड इज चेंज नाउ. सेम स्पीड पे नहीं आ रहा. अगर वो धक अभी धक धक कैसे कर रहा है, धक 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 धक, तब क्या करेगा? धक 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 धक. नाउ दैट इज नॉट फॉलोइंग पीरियोडिक मोशन. इट बिकम नॉन पीरियोडिक, बट एट रेस्ट. राइट नाउ यू आर एट रेस्टिंग पोजिशन. इट इज फॉलोइंग पीरियोडिक मोशन. बट when you are moving, when you are walking, when you are doing some exercise, it is not following same motion. So that's why we say it is following non-periodic motion. ठीक है? Then uniform motion. What do you mean by uniform motion? For this example, let me call from 6A चाहत. 6A चाहत. ओके, चाहत को मैंने पहले ही बुला लिया ना. ओके, कम अगेन. सो यस, यूनिफॉर्म मोशन. गिव मी एग्जांपल ऑफ यूनिफॉर्म मोशन. मैम प्लीज रिपीट अगेन. एग्जांपल ऑफ यूनिफॉर्म मोशन. सबको पहले ये बताओ, पता है यूनिफॉर्म मोशन एंड नॉन यूनिफॉर्म मोशन इज व्हाट? डू यू नो द डिफरेंस बिटवीन यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म? रेज योर हैंड इफ यू नो यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म. रेज योर हैंड. नो, है ना? लेट्स क्विकली डू दिस. चाह डू वन थिंग बेटा, एकदम एंड में चले जाओ जहां पर आपका बोर्ड लगा हुआ है. गो देव. ठीक है? Yes. अब बेटा आप वापस अपनी पोजीशन पे आओ, सेम स्पीड पे. सेम स्पीड पे आओ. अब वापस जाओ. गो बैक. यस. अब आपने वापस आना है, लेकिन सेकंड बेंच तक, जो सेकंड लास्ट बेंच है, उस तक आपने जो है फास्ट आना है. तेज तेज आओ. नाउ स्टॉप. अब धीरे धीरे हो जाओ, एकदम स्लो. अब आ जाओ, आगे आओ, एकदम स्लो. यस, वेरी स्लो. देन स्टॉप, देन फास्ट, देन फास्ट. यस. नाउ हु कैन टेल मी द डिफरेंस इन द मोशन ऑफ चाहत?
जो चाहत का मोशन था उसमें जो पहले मैंने भेजा था, देन वो आराम से पूरा ड्रेस फ्रंट डेस्क जो फर्स्ट डेस्क है वहां तक आए, ठीक है, चाहत वहां तक आए उस मोशन में, और जो सेकंड था जिसमें पहले स्लो देन फास्ट, या फिर पहले फास्ट था पहले फास्ट देन स्लो देन फास्ट, उसमें क्या डिफरेंस था? डिस्टेंस तो वही कवर किया, पीछे से आगे तक ही आया, लास्ट बेंच टू फर्स्ट बेंच, जहां दोनों उसमें लास्ट बेंच टू फर्स्ट बेंच तक आए। सो व्हाट इज द डिफरेंस, व्हाट यू हैव ऑब्जर्व, हु कैन टेल मी? चाहत कैन यू टेल मी द डिफरेंस? कम क्लोज टू द माइक बेटा। आपका जो पहला मोशन था उसमें आपने क्या ऑब्जर्व किया? व्हाट यू हैव ऑब्जर्व? फर्स्ट ऑफ ऑल आई मूव फास्टर देन स्लो देन नॉर्मली. यस, सो ये दैट वाज द सेकंड, है ना, सेकंड टाइम जब वापस आए थे, उससे पहले जब मैंने आपको भेजा था जिसमें आपने पूरा जो लास्ट डेस्क से फर्स्ट डेस्क में जो आप आए थे एक ही स्पीड में, तो उसमें क्या ऑब्जर्व किया? व्हाट यू ऑब्जर्व इन दैट? सेम स्पीड थी? यस, मैम, इट इज नॉट अ सेम. फर्स्ट केस में बेटा, जब फर्स्ट केस में जब आपको भेजा था देन आप वापस यहां तक आए हो, फिर दोबारा मैंने आपको भेजा था, देन आई चेंज योर स्पीड इज फास्ट स्लो फास्ट, यस, यस. सो अब इसमें क्या हुआ बेटा? मेरे चाहत को सब ध्यान से देखो, ये लास्ट बेंच था और ये फर्स्ट बेंच था। मैंने चाहत को फर्स्ट पहले यहां भेजा, देन मैंने कहा चाहत को कि आराम से सेम स्पीड पे आप यहां तक आओ, यहां पर उसने सेम स्पीड रखी। अच्छा ये सर, तुम तो क्लास के बाद रोक लेगी, इसलिए मैंने नाम से लिख ठीक. दिया। ठीक, तो सेम स्पीड रखी। नाउ इन सेकंड केस व्हाट आई टोल्ड चाहत, आई टोल्ड हर कि यहां से जब आपने आना है, फर्स्टली इतना डिस्टेंस फास्ट देन स्लो देन फास्ट, ओके, दोनों टाइम चाहत ने सेम डिस्टेंस कवर किया, यस, लास्ट बेंच टू फर्स्ट बेंच, यस और नो? बट इसमें सेम स्पीड रखी, स्पीड वो सेम, बट हेयर फास्ट स्लो फास्ट, नॉट यूनिफॉर्म, गॉट माय पॉइंट? नॉट यूनिफॉर्म। सो व्हाट डू यू मीन बाय नाउ यूनिफॉर्म मोशन एंड नॉन यूनिफॉर्म? यूनिफॉर्म मीन्स सेम स्पीड, नॉन यूनिफॉर्म मीन्स नॉट सेम स्पीड। अब आप सबने यूनिफॉर्म पहनी होती ना स्कूल की, जो आपकी नॉर्मल डेज की यूनिफॉर्म है, यू ऑल लुक सेम, टुडे यू आर वेयरिंग यूनिफॉर्म बट ऑफ डिफरेंट कलर्स, क्योंकि आपके हाउसेस के बेस पे होगा, येलो ब्लू पर्पल रेड, आई कैन सी दैट। राइट नाउ यू आर नॉट वेयरिंग यूनिफॉर्म, यू आर वेयरिंग यूनिफॉर्म आई नो, बट सेम कलर की नहीं पहनी आज, सो इट्स नॉन यूनिफॉर्म। और जो आप डेली पहनते हो दैट इज सेम, दैट इज यूनिफॉर्म। गॉट माई पॉइंट बेटा? नाउ इज इट क्लियर? व्हाट डू यू मीन बाय यूनिफॉर्म? सेम, नॉन यूनिफॉर्म नॉट सेम, ठीक है। सो नॉन यूनिफॉर्म का क्या एग्जाम्पल हो सकता है बेटा? व्हाट वी कैन से? ए ट्रेन मूविंग, हाँ, एट कॉन्स्टेंट स्पीड, एक स्पीड में जो अगर हमारी ट्रेन जा रही है, ट्रेन मूविंग एट कॉन्स्टेंट स्पीड, एक ही स्पीड पे चली हुई है, नॉन यूनिफॉर्म का बेटा क्या कर सकते हैं हम एग्जाम्पल? अगर हम हिल पे हैं, माउंटेन पे हैं, और यहां पर हमारे पास साइकिल पे हम जा रहे हैं, ठीक है, वी आर मूविंग इन अ साइकिल, अब आगे जो यहां से जो हमारी स्पीड है और जो हमारी यहां पर जो स्पीड होगी दैट इज डिफरेंट, यस और नो? नीचे हमें ज्यादा जोर लगेगा पुश करने में कि ऊपर जाए, सो हियर वी कैन से बाइसाइकिल स्पीड चेंज एट रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम, बाइसाइकिल स्पीड चेंज एट रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम,
Got my point? Is it clear? Uniform, non-uniform? That's good. Coming to second question now. अब आपने मोशन का नाम बताना, एग्जाम्पल्स आर ऑलरेडी गिवन. ए बुलेट फायर्ड फ्रॉम गन, सो सिक्स ए करणजोत सिंह. करणजोत सिंह, सिक्स ए करणजोत सिंह. बेटा बताओ, आप वहीं से बताओ जिसके पास माइक है वो आपका जो मैसेज कन्वे करेगा. ठीक है करणजोत, आप वहीं से बताओ जो फर्स्ट बेंच वाले हैं उनके पास माइक है वो बताएंगे फिर आपने क्या आंसर दिया है. ठीक है. यस बुलेट फायर्ड फ्रॉम गन, कौन सा मोशन होगा इसमें? सेकेंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट. यस फर्स्ट बेंच, क्या बोले करणजोत ने? एम लीनियर मोशन. लीनियर मोशन. यस दैट्स राइट. सो राइट डाउन एवरीवन, सेकेंड का जो फर्स्ट है इट्स अ लीनियर और वी कैन से रेक्टिलीनियर. ठीक है. सेकेंड, कमिंग टू सेकेंड का सेकेंड बी पार्ट. एथलीट रनिंग ऑन सर्कुलर ट्रैक, सो दिल की नॉट दिल की रथ. अमृत सिंह फ्रॉम सिक्स ए. अमृत सिंह फ्रॉम सिक्स ए. बेटा सेकेंड का बी का क्या आंसर है? मैम सर्कुलर मोशन. सर्कुलर मोशन, दैट्स गुड. कमिंग टू सी, स्विंगिंग ऑफ पेंडुलम. स्विंगिंग ऑफ पेंडुलम, सिक्स बी अंशु कुमारी. सिक्स बी अंशु कुमारी. मैम ऑसिलेटरी मोशन. ऑसिलेटरी मोशन, दैट्स गुड बेटा. यस इट्स ऑसिलेटरी मोशन. कमिंग टू डी, कमिंग टू डी, हार्ट बीट जिसका भी हमने बहुत डिस्कस किया ना, सो सिक्स बी सानवी. सिक्स बी सानवी. मैम पीरियोडिक मोशन. हार्ट बीट को बेटा जनरली से नॉन पीरियोडिक. और क्यों कहते हैं? क्योंकि इसकी कांस्टेंट स्पीड नहीं रहती. भी हमने किया था रेस्ट, अगर लिखा होगा व्हेन इट इज मेंशन रेस्ट एट रेस्ट देन यू कैन से इट्स पीरियोडिक. व्हेन इट इज नॉट मेंशन यू से इट्स नॉन पीरियोडिक. ठीक है. तो यस गुड अटेम्प्ट. सो इट इज नॉन पीरियोडिक. नाउ कमिंग टू ई पार्ट. फॉलिंग स्टोन, पत्थर फेंकना. सो फ्रॉम सिक्स सी, फ्रॉम सिक्स सी हरजोत सिंह. सिक्स सी हरजोत सिंह. मैम लीनियर मोशन. लीनियर मोशन, दैट्स फाइन. उसके साथ कोई और मोशन भी है? मैंने पत्थर फेंका, आगे को तो जा रहा है. इसके साथ कोई और मोशन भी है क्या? कोई चीज जो है दो मोशन में अटेन करती है एट ए टाइम? यस स्टोन जब हम फेंक रहे हैं, सिक्स थे फर्स्ट बेंच. यस बताओ बेटा क्या लग रहा है, और कौन सा मोशन है? कर्वी कर्व लीनियर मोशन. लीनियर मोशन. यस सो वी कैन से कर्वी लीनियर. दो मोशन लग रहे हैं, सीधा तो जा रहा है लेकिन आगे तो मुड़ रहा है. ओके सिट डाउन बेटा. कमिंग टू एफ, बुल टाइड ऑन अ रोप मूविंग अराउंड फिक्स पॉइंट. यस फ्रॉम सिक्स सी, फ्रॉम सिक्स सी हरमन सिंह. एब्सेंट. यस एब्सेंट. ओके एब्सेंट. ओके सिक्स सी सरगुन कौर. सरगुन कौर. यस बेटा व्हाट इज द आंसर ऑफ दिस? एफ.
Bull tied on rope moving around fixed point. लीनियर नो बेटा, अगर यहाँ पर पोल है और यहाँ पर हमने जो है बुल को बांधा है तो क्या करेगा? इट विल मूव लाइक दिस ओनली एट फिक्स पॉइंट. सो इट इज हैविंग व्हाट? सर्कुलर सर्कुलर मोशन. यस, दैट्स गुड. सर्कुलर, ठीक है. नाउ रेस्ट बेटा यू कैन ऑल डू. नाउ कमिंग टू द थर्ड क्वेश्चन, सीधा आ जाओ थर्ड पे, बाकी यू कैन डू. ठीक है, अभी मैंने आपको कहा था कोई भी चीज जो है केवल उसके पास एक से ज्यादा मोशन होते हैं. जब हम स्विंग मशीन जो है, कपड़े सिलने वाली मशीन जो है, उसको चलाते हैं तो उसका जो व्हील है, ठीक है, ये जो व्हील है उसका मोशन क्या होगा? यस, क्या मोशन होगा? सर्कुलर मोशन. ओके, सो यहां पर आ गया ए का सर्कुलर. कमिंग टू बी, नीडल जो सुई है वो क्या करती है? ऊपर नीचे जाती है, नीचे देन ऊपर, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे जब चलती है. सो व्हाट मोशन दिस नीडल इज हैविंग? टप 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 टप. यस, व्हाट मोशन दिस नीडल इज हैविंग? ऑसिलेटरी. यस और नो? नाउ कमिंग टू सी, जो कपड़ा रखा होता है, कपड़ा कैसे रखा होता है? ये नीडल है, ओके, दिस इज द नीडल और यहाँ पर कपड़ा रखा होता है. तो कपड़ा कैसे जाता है? जैसे जैसे सिलाई होती रहती है वो आगे को ऐसे ऐसे जाता है. इट मूव लाइक दिस. सो व्हाट मोशन दिस क्लोथ इज हैविंग? यस, लीनियर. कमिंग टू डी, द स्पूल थ्रेड बंडल जो ऊपर ये धागा लगा होता है ना, फिक्स किया होता है उन्होंने, इसका क्या मोशन होता है? रोटेशनल. यस, सो बेटा आपको तो सब कुछ आता है, दैट्स रियली गुड. हाँ, कितनी जल्दी आप पकड़ लेते हो चीजों को. सो दैट्स रियली गुड टू सी दैट. ओके, देन मूविंग टू सेवन्थ क्वेश्चन, क्योंकि बाकी सारे वैसे ही हैं जो अभी हमने किए हैं. कमिंग टू सेवन, पहली पहेली मूव्स ऑन ए स्ट्रेट रोड फ्रॉम पॉइंट ए टू सी. ठीक है, फ्रॉम पॉइंट ए टू सी, दैट इज अ स्ट्रेट रोड. शी टेक्स 20 मिनट्स टू कवर अ सर्टन डिस्टेंस ए बी. कोई ए बी है, यहाँ पर बी है, ए और सी के बीच में, तो ए बी को कवर करने में उसको लगे 20 मिनट्स. इट टुक्स 10 20 मिनट्स. 30 मिनट्स टू कवर द रेस्ट ऑफ बी एंड सी, एंड 30 मिनट्स शी टुक टू कवर दिस डिस्टेंस. ओके, इनको करवा दे, फिर उसके बाद ये एक्ट के बारे में बोले कि ये इनके पासपोर्ट है, 6th क्लास का ये पासपोर्ट है, हमारे 6 से 6 B सिर्फ हमारे का ए सिक्स है मतलब पासपोर्ट बताना है, सीरियसली. MRA 6 B, MRA 6 B है ना, या CP, हाँ मतलब MRA ये पासपोर्ट है, एंड्रॉइड वाले गूगल प्ले स्टोर से करेंगे डाउनलोड, एप्पल प्ले स्टोर है ना, ऑर्गेनाइजेशन बोर्ड का ठीक है, ये मैं लिख भी ORG, रही, यहाँ लिख भी, हाँ बाद में ये ठीक है ठीक ठीक है. है. फिर उसके बाद बच्चों को रोकना है. नहीं बस फिर यही बताना था. सो यस, कमिंग टू दिस क्वेश्चन बेटा, सो शी देन टर्न्स बैक. जब यहाँ पर आ गई, फिर वो वापस जा रही है टू द पॉइंट ए. ओके, सो 30 मिनट्स टू कवर डिस्टेंस सी एंड बी, अगेन शी कवर दिस इन 30 मिनट्स. ओके, फिक्स स्पीड. देन 20 मिनट्स टू कवर बी एंड ए डिस्टेंस. ठीक है, शी मेक्स 5 राउंड्स ऑन द रोड सेम वे. मतलब उसने ये जो चीज की 5 बार की, आई गई आई गई. ठीक है, पहली कंक्लूड्स दैट हर मोशन इज व्हाट? व्हाट डू यू थिंक हर मोशन इज व्हाट? इज इट वाज रेक्टिलिनियर, पीरियोडिक, और बोथ पीरियोडिक एंड रेक्टिलिनियर, नीदर
रेक्टिलिनियर नॉर पीरियोडिक, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट डू यू थिंक? ओके आई कॉल, है ना, नाम से बुलाती हूँ तभी आओगे तुम। सो फ्रॉम सिक्स से रेनो कम, रेनो इज देयर, यस बेटा आ जाओ। सो पहली का क्या मोशन रहा है? Neither rectilinear nor periodic. Why so? Isn't straight line? क्या ये स्ट्रेट लाइन नहीं है? इट वॉज स्ट्रेट लाइन और नॉट, बेटा बताओ, इट वॉज स्ट्रेट लाइन और नॉट बेटा। तो शी फॉलोड स्ट्रेट लाइन और नॉट, बताओ। रेक्टिलिनियर ओके शी फॉलोड रेक्टिलिनियर, ठीक है। अब देखो पीरियोडिक हम क्या कहते हैं, जो चीज जहां से शुरू हुई है वहां पर आती है, फिर वहीं से फिर से स्टार्ट होती है और सेम टाइम पे होती है। जैसे अर्थ की रोटेशन 1 डे से चली और 365 डेज पे वो यहाँ पर आया, फिर से 1 डे से चला और 365 डेज पे वापिस यहीं पर आया, बार बार ये चीज हो रही है, दैट इज हैपनिंग अगेन एंड अगेन। नाउ हियर शी मूव फ्रॉम ए टू बी, देन बी टू सी, देन सी टू बी, देन बी टू ए, वाइस वर्सा, अगेन एंड अगेन 5 टाइम शी डिड दिस, इट वॉज पीरियोडिक और नॉट? नॉट नो, अगेन थिंक, पीरियोडिक मीन्स व्हाट? मैं यहां से यहां वापिस आई, फिर यहां से वहां वापिस आई सेम टाइम पे, ठीक है, सेम टाइम पे। आपकी क्लास में, आपके स्कूल में पीरियड्स होते हैं, यस, सेम टाइम पे होते हैं। अगर अभी जीरो पीरियड है, जीरो पीरियड पे आपकी स्टेम क्लास होती है, रोज होती है, इसी टाइम पे होती है ना? That is period. Why it is called period? It is happening at certain point or fixed point again and again. That's why you have a periods. Think, ठीक है, सबने ऐसे सोचने हैं, पीरियड्स होते हैं ना सबकी क्लास स्कूल में। पीरियड क्यों कहते हैं उसे? क्योंकि अगर आपका मैथ्स का है, साइंस का है, सोशल स्टडीज का है, पंजाबी का है, बेटा दैट इज हैपनिंग डेली एट सर्टन पॉइंट। 40 मिनट की क्लास है, 50 मिनट की क्लास है, वो होनी होनी है। वापिस फिर से जो नया चलेगा मैथ्स का, आपकी क्लास चलेगी वो 1 1 मिनट से 15 मिनट तक चलेगी। गॉट माई पॉइंट? 1 to 50। अब यहाँ पर भी देखो, पहली 20 मिनट में ए टू बी कवर किया, फिर बी टू सी कवर किया, अगेन सी टू बी एंड देन बी टू ए, और ये चीज उसने बार बार की, तो दैट इज क्या पीरियोडिक. इट इज पीरियोडिक, ठीक है। So, इसमें आंसर आ जाएगा बोथ रेक्टिलिनियर एंड पीरियोडिक, बी इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। अब आ जाओ 10th नंबर क्वेश्चन पे बेटा, सब कम टू 10th नंबर क्वेश्चन, बाकी वही है जैसे हमने पढ़ा है, ठीक है। इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी राइट डाउन, ओके, इन द नेक्स्ट क्लास यू कैन आस्क मी, ठीक है। आई नो यू कैन डू इट बिकॉज आपको सबको समझ आ गया एंड यू आर आंसरिंग इट वेरी वेल, ठीक है। कमिंग टू 10th, व्हाई बीटिंग ऑफ हार्ट इज नॉट कंसीडर पीरियोडिक मोशन? सो इस पे हमने बहुत अच्छा डिस्कशन किया है एंड आई कैन सी 6th से फर्स्ट बेंच गर्ल योर हैंड इज रेज्ड, यू टेल मी, फोर्थ, यस, बिकॉज हार्ट बीट स्पीड इज नॉट सेम एट टाइम. नॉट सेम एट टाइम, इट समटाइम्स बीट फास्ट, समटाइम इट बीट स्लो, डिपेंडिंग अपॉन द सर्कमस्टांस, दैट्स गुड, सिट डाउन। कमिंग टू 11, रेवोल्यूशन ऑफ अर्थ अराउंड द सन इज कंसीडर्ड पीरियोडिक बट नॉट ऑसिलेटरी, व्हाई? अब सब सोच रहे हैं ये क्या क्वेश्चन पूछ लिया है ना। ऑसिलेशन बेटा हमने भी किया था, इधर से इधर जा रहा है, ठीक है, इधर से इधर जा रहा है। अब ये हमारा हाथ है, सब ऐसे ही कर लो, फिर से कम बैक टू दिस पोजीशन। अभी आपका मन है बहुत स्लो, अभी मन नहीं कर रहा, ऐसे जाएगा हाथ, ऐसे चला गया तेज, ऐसे चला गया, फिर ऐसे चला गया, एनर्जी है तो कैसे जाएगा, कर सकते हो फास्ट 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 फास्ट, है ना। अब आप सोचो आपका हाथ अर्थ है, आज अर्थ का मूड है, आज तेज चलेगा, हमारा क्या हो जाएगा, हम तो गायब। आज अर्थ का मन है थोड़ा स्लो चलता हूं मैं आज,
क्या हो जाएगा? कवर तो वही डिस्टेंस कर रहा है, वही पाथ फॉलो कर रहा है, लेकिन स्लो फास्ट करेगा तो अर्थ का तो गया काम, हो गया अर्थ का, और हमारा तो साथ में हो जाएगा, है ना। आप ऑसिलेटरी मोशन के फिक्स पोजीशन से आप टू एंड फ्रो मूवमेंट कर रहे हो, ठीक है। अर्थ बाय रेवोल्यूशन ऑफ अर्थ इज नॉट कंसीडर ऑसिलेटरी, ठीक है। ऑसिलेटरी में क्या आ रहा है? इट इज नॉट फॉलोइंग फिक्स्ड, वी कैन से टाइम पीरियड। अगर इसको 1 मिनट लग रहा है इधर पहुंचने में, इसको शायद से 2 मिनट लग जाए, डिपेंडिंग अपॉन कितना आपने से पुश किया है ना। आप जो झूला झूलते हो, कितना आप फोर्स लगा रहे हो, उतना ऊपर जाओगे वापस नीचे जाओगे। यस, स्लो करोगे तो थोड़ा सा झूला ऊपर जाएगा फिर वापस आ जाएगा। तो ये कोई पर्टिकुलर आपका पीरियड नहीं है कि आपने 1 मिनट में 10 जो है ऐसे चक्कर काटना है। फास्ट भी कर सकते हो, स्लो भी कर सकते हो। क्या अर्थ अपनी रेवोल्यूशन स्लो और फास्ट कर सकता है? क्या उसका आज मन है कि इस साल जो है मैं 365 डेज ना लगा के आपकी बार मैं 400 डेज लगाऊं, आराम से जाऊंगा? या फिर वो सोचे अब मैं जरा जल्दी जल्दी चलता हूँ, 200 दिन में कवर कर लेता हूँ, क्या ये हो सकता है? नहीं हो सकता ना। उसने तो अपना वो पीरियड जो है उसी में करना है, 365 डेज है, उसी में कवर करना है। सो दैट्स वाई इट इज कॉल्ड पीरियोडिक मोशन, नॉट ऑसिलेटरी। सबको क्लियर है वाई इट इज पीरियोडिक? बिकॉज इट इज फॉलोइंग सर्टन टाइम पीरियड, ठीक है। नाउ 12th क्वेश्चन, एक्सप्लेन वाई ए पैसेंजर सिटिंग इन ए मूविंग ट्रेन माइट कंसिडर देम सेल्स एट रेस्ट वाइल ए पर्सन स्टैंडिंग आउटसाइड द ट्रेन व्यूज देम एज इन मोशन। तो ये होता है हमारे साथ भी, अगर हम बस स्टॉप पे खड़े हो या फिर हम रेलवे स्टेशन पे खड़े हो, तो क्या होता है? हमें लगेगा अगर हम ट्रेन या बस के अंदर बैठे हैं, जैसे आप स्कूल बस में बैठे हो, ठीक है, आप अपने स्टॉप पे उठ गए, उतर गए, नीचे उतर गए, अपने फ्रेंड्स को वेव कर रहे हो, बाय, ठीक है जाओ, मैं तो उतर गया अपने घर पे, है ना। तो क्या होता है, आपको लगता है ना वो स्टूडेंट गया, आगे चला गया, यू फील लाइक दिस कि वो चला गया, तो आपको वो क्या लगेगा, मोशन पे है। लेकिन जो स्टूडेंट अंदर बैठा है, जो आपका क्लासमेट है, उसके साथ आपका एक और क्लासमेट जो बैठा है, उसको क्या लगेगा, हम दोनों तो साथ में है, हम क्या रेस्ट में, क्योंकि वो उसी पोजीशन पे, उसी चेयर पे बैठे हुए हैं, दे हैव नॉट चेंज देयर पोजीशन, सो दे आर एट रेस्ट। लेकिन जो आप तीसरे फ्रेंड थे, तीन फ्रेंड्स हो, जो तीसरा फ्रेंड जो नीचे उतर, उसने जो वेव किया बाय बाय, उसके लिए क्या, वो दोनों चले गए, दे वर एट मोशन। होता है ऐसे? सो दैट इज व्हाट बीइंग आस्क्ड, कि क्यों होता है, क्योंकि जो यहाँ बैठा है, जो आपका क्लासमेट 1 और 2 बैठे हैं, वो सेम पोजीशन पे वैसे ही बैठे हुए हैं, दे हैव नॉट चेंज्ड। द मोशन किसका चेंज हो रहा है? बेसिकली बस का, बस इज मूविंग फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर। लेकिन जो आप थर्ड फ्रेंड जो यहाँ पर उतरे थे, उनके लिए क्या होगा, बस के साथ साथ कौन चला गया, किसने पोजीशन चेंज कर ली, जो अंदर उसके दो क्लासमेट्स, ठीक है। सो विद रिस्पेक्ट टू द पर्सन जो है, हमारा मोशन चेंज होता है, ठीक है। बाकी बेटा आई थिंक यू कैन इजिली डू, ठीक है। इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी डू लेट मी नो, ठीक है। नाउ इट्स अनाउंसमेंट बेटा, जो आप सबने नोट करना है, फ्रॉम फॉर 6th क्लास, नोट डाउन। नाउ यू हैव टू डाउनलोड ऐप, कैडिकोन ऐप, ठीक है। कैडिकोन की ऐप है, एंड्रॉइड, जिसके पास एंड्रॉइड है, दोज आर हैविंग एंड्रॉइड फोन एंड दोज आर हैविंग आईफोन, एप्पल फोन, ठीक है। उन्होंने यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर में जाना है, और एंड्रॉइड आईफोन वालों ने एप्पल स्टोर में जाना है। वहां पर आपने बेटा कैडियोफोन करके सर्च करना है, एंड यू हैव टू डाउनलोड दिस ऐप, कैडियोफोन की ऐप डाउनलोड करनी है। देन उसके बाद आपसे पूछा जाएगा ऑर्गेनाइजेशन कोड, ओके। यू हैव टू टेल ऑर्गेनाइजेशन कोड, और ऐसे ही कैपिटल लिखना है बेटा, ठीक है।
ऑथराइजेशन कोड ऐसे ही लिखना है, EU YY M। फिर आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछेंगे, OTP पूछेंगे, देन यू एंटर। जब आप एंटर कर लोगे वहां पर बैचेस देखोगे आप, तो आपका बैच जो आपकी क्लास है उसके हिसाब से आपने लिखना है। तो आपका बैच आ जाएगा फॉर 6A MRI 6A, फॉर बी सेक्शन MRI 6B, फॉर सी सेक्शन MRI 6C। ठीक है, तो ये सभी ने करना बेटा, क्योंकि अब से आपके जो है टेस्ट जो आपके यहां पर होते थे वैसे ही टेस्ट वहां पर होंगे ऑनलाइन, और आपका जो है असाइनमेंट्स, ठीक है, कुछ वहां पर आपके शेयर किया जाएगा। सो डोंट फॉरगेट टू डाउनलोड दिस ऐप। इवन इन यू कैन सी इन द आईफोन इंस्टेड ऑफ कैडिकॉन, अगर कैडिकॉन नहीं मिलता तो माई इंस्टीट्यूट करके भी मिल जाएगा आपको। ये माई इंस्टीट्यूट आईफोन के लिए है, अगर कैडिकॉन करके नहीं मिलता, इफ यू डोंट फाइंड विथ कैडिकॉन नेम। कोड ध्यान से भरना है, EU YY M कैपिटल में। सो आई होप इट इज क्लियर एवरीवन, यस सबने नोट कर लिया? तो बेटा आज आपने घर जाके एक काम करना है, ठीक है, हमारे पास सबकी लिस्ट आ जाएगी, ठीक है, जिसका रह जाएगा बेटा वी विल अनाउंस इन द क्लास। सो ट्राई कि आज आप कर लो घर जाके। चलो ठीक है बेटा, लेट्स मीट नेक्स्ट क्लास, इन नेक्स्ट क्लास, ठीक है, बाय, टेक केयर।